बच्चों ने तो दिल खुश कर दिया, मजा आ गया, आई लव यू। सो हमारे ये प्यारे बच्चे, लेट मी जस्ट टेक योर नेम्स, दर्शी शाह, श्याम श्रीमान, कैरन मैस्टर्स, शिवम सालुंके, जोशुआ चंद्रा, अदीना खान, पृथ्वी सेन गुप्ता, आस्था खरडे, ध्रुव शेट्टी, पर्ल लैजरेट, ऑस्टिन शेट्टी एंड खुशी शाह। लेट्स हियर फॉर देम गाइस। तो इसीलिए अब आपके सामने हम एक मोटिवेशनल वीडियो पेश करने वाले हैं, सो प्लीज एंजॉय द वीडियो।
कोटियन, भाग्यश्री देव, पूर्वान माटे, दीक्षिता सोलंकी एंड दिव्या भाटी. लेट्स हियर फॉर देम. Particular round has been designed by Ashish Vaya Vishka and he has choreographed the whole event. I would like you to give a standing ovation to him. Please, he has worked so hard with all of him. So now I want you to join us, please. Who has announced 1,000 rupees per child participant from his favorite class. Cute.
राजमाता वाला members of one of the premier club of our district, Lions Club of Juhu. Heartiest congratulations. I think the program, the performance which we have seen today is really mesmerizing, fantastic. Let us give a big round of applause to Lions Club of Juhu and all the performers. I think this is possible only by Lions Club of Juhu. Such a quality program. Believe me, we were here for only 10 minutes. We told President that we will be leaving immediately once you start your performance. But then we could not resist ourselves and we are here till this time. So once again, a big thank you and heartiest congratulations to each and every member of Lions Club of Juhu. Keep it up. All the best. Thank you very much. President of Lions Club of Juhu. All the leaders, members and the family members of Lions Club of Juhu. It's a real, real pride moment. And I could see what a Lions can do. Lions, along with fashion industry, with media industries and all other organizations, yes, we can do wonders for the community. A great round of applause to all of you. This is, whenever I come to Lions Club of Juhu, I learn something and go from here. Today, again, I have learned something. What best we can do for the community. What best we can do for the able people. What best we can do for the Viklangs and our Devangya peoples. And this is one of the best things which I could see that we could do for the with this fashion show. What an encouragement which we have given to the our brothers, our sisters and our family members. And They are not different. They are absolutely are different people. And they are all different because they are really different. They are different from their mind, from their body, from their soul. And today, Lions Club of Juhu has touched their soul blissfully. My compliments to all of you. Thank you. Thank you very much. Soul wants to say something. Vanita, please come forward. इस रैंपअप में पार्टिसिपेट कर देने के लिए हम एनएमबी की वती से मैं हम सब की वती से सबको थैंक यू कहना चाहिए. थैंक यू. भक्ति सुनील पिलाने, सुनीता वामन तांबोली. कोशिश कर रहा था कि मैं आपके यहाँ पर टाइम पर आ जाऊँ, पर थोड़ा सा लेट हो गया हूँ, पर फिर भी ऑलमोस्ट आ तो गया हूँ. इन सब के लिए एक बार जोरदार तालियों जाएं गाइस. बच्चों, किसी ने गाना गाया है यहाँ पर अभी तक? किसने नहीं गाया जी? तो हो जाए, कुछ सुनेंगे आप लोग? सुनेंगे आप? डांस करेंगे आप लोग पक्का? जितने भी लोग यहाँ पर मौजूद हैं, जो पूरा इवेंट है लायंस क्लब ऑफ जुहू
और जितने भी जो सदस्य लोग हैं, जो मेंबर्स हैं इस इवेंट में, जिन्होंने पूरा सहयोग दिया है, उन सब के लिए एक बार जोरदार तालियां बजाएंगे। Audiologist and speech therapist by profession, and I work with the hearing handicapped children. And recently I started learning classical music, and where I come across the two lines that when the God opens his eyes, द्वार दया का जब तू खोले, पंचम सुर में गूंगा बोले, अंधा देखे लंगड़ा चल के पहुँचे काशी रे. एंड आई मीन दोज लाइन्स हैव टच्ड मी सो मच. एंड आई सेड व्हेन आई एम वर्किंग विद हियरिंग इम्पेयर चिल्ड्रन, एंड यू नो वी आर सीइंग, हम लोग हियरिंग हैंडीकैप जो नॉर्म और हैंडीकैप है, और यू नो लायंस क्लब ऑफ जू का सपोर्ट है, तो क्यों हम सब बच्चों के लिए कुछ ऐसा करें जिसके उसके लाइफ में चेंज आ जाए. फैशन शो में वॉक करना होता है तो उनको सारे बच्चों के साथ कोऑर्डिनेशन करना होता है, आगे जाना होता है, पीछे जाना होता है, ड्रेसअप करना होता है, उनका कॉन्फिडेंस बढ़ता है. तो ये सारी चीज़ें उनके लाइफ में इतना नया सवेरा ला सकती है. सो हमारे प्रेसिडेंट लायन राजवाका वाला से हमने सम कमेटी मेम्बर ने बात की, और उन्होंने उसके लिए हमें प्रेरित किया, और आज हमने इतना ब्यूटिफुल समा यहाँ पे हुआ है, और सबका धन्यवाद करने चाहेंगे जो हमारे साथ यहाँ पे जुड़े हैं. थैंक यू. वाकई में एक नया सवेरा, एक नई सुबह, जब आप देखते हैं बच्चों के चेहरे पर मुस्कान, वो खुशी नज़र आती है जब वो रैंप पे वॉक करते हैं. बहुत से बॉलीवुड के भी, टेली इंडस्ट्री के बहुत से लोग हैं, उन सबको लाना, ऑन वॉक करना कितना मुश्किल और आसान रहता है. और जब आप खुशी के देखते हैं चेहरों पर, तो वो कितनी इमोशनल फीलिंग हो जाती है.
सबसे पहले यू नो हम एज अ नॉर्मल पर्सन छोटी छोटी बातों के लिए क्रिप करते हैं, हम बोलते हैं हमारे साथ नहीं हुआ नहीं, और उनको लाइफ में कितनी सारी चैलेंजेस होते हैं उनको फेस करके आगे बढ़ना होता है। तो मैं खुद हर रोज़ जब उनको मिलती हूँ तो मुझे उनसे इंस्पिरेशन मिलता है, और आज वो इंस्पिरेशन है एक बड़े पैमाने में कन्वर्ट हुआ है। जब मैं इन सारे बच्चों को यू नो कॉन्फिडेंटली वॉक करते देखा तो मुझे खुद को लगा कि मुझे भी कुछ करना चाहिए और आगे बढ़ते रहना चाहिए। तो शायद ये एक शुरुआत थी, अब बहुत सारी चीज़ें आगे करेंगे हम। लायंस क्लब ऑफ जू और लियो क्लब ऑफ जू दोनों के जो प्रेसिडेंट है वो काफ़ी सारे यू नो एक्साइटेड है, यंग है, और उनका विजन भी बहुत बड़ा है। और मैं एज अ लायन मेंबर और हम सब जिन्होंने यहाँ पे कमेटी में साथ में काम किया है, लायन राजेश सानिया, लायन रिद्धिश शाह, लायन ममता बेन, वी ऑल वर्क टुगेदर। और हैंडीकैप के लिए अभी 6 महीना मीन्स नेक्स्ट 6 मंथ्स में हम और सारी एक्टिविटी करना चाहते हैं। आई थिंक सारे इंस्टीट्यूट से हमें आज कनेक्शन मिला है, तो शायद वो कनेक्शन को हम ज़्यादा मजबूत कर पाएंगे और बहुत सारे लोगों को, और आज जो यहाँ बच्चों ने किया है वो सारी दुनिया को मैसेज पहुँचा सकता है कि हम किसी से कम नहीं। हम लोग कोई प्रोजेक्ट एनविसाज करता है, कोई भी एक चेयरपर्सन जो हमारे होते हैं वो कोई एनविसाज करता है, वो पर्टिकुलर कंसेप्ट अगर प्रेसिडेंट को भा जाता है तो प्रेसिडेंट उसमें जब गो अहेड बोलता है तो एक पूरी टीम जुट जाती है उसमें साथ रहने के लिए। तो ये जो पर्टिकुलर प्रोजेक्ट है, ये हमारी जो चेयरपर्सन है लियो एडवाइज़र लायन लेडी देवांगी दलाल, लायन देवांगी दलाल, उन्होंने ये आइडिया को जैसे बोलते हैं ना कि विजुलाइज़ किया, आइडिया हम लोग को पसंद आया। जैसे ही आइडिया पसंद आया मैंने बोला कि ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है, नॉर्मली एक प्रोजेक्ट एक चेयरपर्सन करता है, लेकिन इमीडिएटली मेरे को ऐसा ध्यान में आया कि ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसमें एक नहीं चार चार चेयरपर्सन साथ में काम कर सकते हैं, विजुअली इम्पार्ड वाले हैं, हैंडीकैप वाले हैं, मेंटली चैलेंज वाले हैं। तो ये सारे हम लोग ने इन लोग को इकट्ठा करके फिर ये प्रोजेक्ट को कंसेप्चुलाइज किया। सब लोग सारे चेयरपर्सन उनकी कमिटीज़ ने बहुत मेहनत की है पिछले 1 महीने से, और रिज़ल्ट आपके सामने है। यकीनन रिज़ल्ट हमारे सामने है, और बहुत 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 खुशी होती है जब आप बच्चों को देखते हैं और उनके चेहरे पे वो खुशी, खास करके स्पेशल चाइल्ड की मैं बात करूँ, हर लिहाज से जितने भी बच्चे मौजूद थे। कितना चैलेंजिंग रहा आपके लिए सब ऑर्गेनाइज करना, इन सब चीज़ों को यहाँ तक ले आना जो इतने ग्रैंड स्केल में लगे? फ्रेंकली बोलूँ तो चैलेंजिंग तो इतना नहीं रहा, सिर्फ थॉट चैलेंजिंग था। थॉट चैलेंजिंग होने के बाद जब हम लोग प्रैक्टिकली इसको इम्प्लीमेंट करने गए तो हमारे हर एक जो चेयरपर्सन है वो कोरियोग्राफर्स को लेके उन्हीं की जगह पे गए, वहाँ पे उन्होंने उनको ये रैंप वॉक सिखाया। एंड जो हमारे ग्रुप में इनकी वीडियोस जब लोड होती थी कि ये वो लोग जो प्रैक्टिस कर रहे हैं वो देख के हम लोग शॉक्ड हो गए थे कि इतना एंथुजियाज्म और इतना उनका पार्टिसिपेटिव मूड था ये पूरे इवेंट के लिए। तो वी वर शॉक्ड विद दैट काइंड ऑफ अ रिस्पॉन्स। एंड यस, येस्टरडे वी हैड अ ग्रैंड रिहर्सल एट वन ऑफ द स्टूडियोज, जहाँ पे सब लोग को हमने छत के नीचे इकट्ठा किया, और आज जैसे हमने ये इवेंट को डिस्प्ले किया वैसे उसका कल हम लोग ने रेकी या ग्रैंड रिहर्सल किया था, और आज ये रिजल्ट आपके सामने है। सो आपका जो प्रश्न है उसमें थॉट चैलेंजिंग था, इम्प्लीमेंटेशन बिकॉज ऑफ द टीम वर्क, बिकॉज ऑफ द कोऑपरेशन ऑफ द चिल्ड्रन, देयर टीचर्स, पेरेंट्स एंड इंस्टीट्यूट्स, इन सबके कोऑपरेशन की वजह से इम्प्लीमेंटेशन काफ़ी हद तक स्मूथ रहा। वी हैव आल्सो सीन सुनील टीवी पर्सनालिटी हो गया ना, बहुत सारे टीवी के दिग्गज कलाकार यहाँ मौजूद थे, कितनी हौसला अफजाई होती है? अब मैं आपकी ही नहीं बच्चों की ही बात करूँगा, कितनी हौसला अफजाई होती है जब इस तरह से लोग सपोर्ट करने आते हैं? बहुत ज़्यादा, बिकॉज बच्चे लोग कहीं ना कहीं वो लोग ने टीवी पे इन लोगों को देखा होता है और उनका ड्रीम होता है कि इन लोग के जैसा बने, इन लोग के जैसा दिखे। और जैसे उन लोग को ये न्यूज़ मतलब मैसेज मिलता है कि आप सेलिब्रिटीज़ के साथ चलने वाले हो, जब हमने ये कंसेप्चुलाइज किया तो तब हमारे फ्रोज़न नहीं थे कि कौन सेलिब्रिटीज़ आएंगे। तो जब उनको ऐसा बताया गया था सिर्फ इतना ही मैसेज कि सेलिब्रिटीज़ भी आएंगे और आपको उन लोग के साथ फैशन वॉक करना है, तो उनका जो पार्टिसिपेटिव मूड था वो टोटली डिफरेंट था। तो यस, आपका जो प्रश्न है, सेलिब्रिटीज़ के आने से बहुत ही ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, डेफिनेटली। थैंक यू सो मच। क्या ऐसी इंस्पिरेशन थी इस शो के लिए स्पेशली? सी इंस्पिरेशन, मैं अभी हाल फिलहाल में ही मैंने अपने ब्रांड लॉन्च किया इश्क का, जिसका मतलब होता है इश्क, एंड फॉर मी इश्क इज़ गॉड,
एंड जब मैं लंदन में था तभी मेरा परिचय देवांगी जी से हुआ थ्रू इंटरनेट एंड उन्होंने बोला कि मुझे एक स्पेशल किट्स के लिए शो करना है, तो मैंने बोला किट्स में स्पेशल क्या है. सो तब उन्होंने बताया कि कुछ बच्चे हैं जो सुन नहीं सकते हैं, कुछ जो है जो चल नहीं सकते ठीक से. तो मैंने बोला इसमें स्पेशल क्या है, जैसे हम हैं वैसे वो है. तो बट दुनिया उनको ऐसे नहीं देखती, वो अलग देखती है. तो मैंने यूज़ किया है ऐसे फैब्रिक्स जो नेचुरल फैब्रिक नहीं कहलाते हैं, जो आर्टिफिशियल कहलाते हैं. बट मेरे लिए अगर खुदा ही इश्क है और हर चीज़ उसी से बनी है तो कुछ आर्टिफिशियल नहीं होता है, कुछ अलग नहीं होता है. तो यही थीम लेके मैंने सिर्फ आर्टिफिशियल फैब्रिक जो मेरे लिए भी नेचुरल है, ये बच्चे भी नेचुरल है, और हर चीज़ जो कुदरती होती है वो नेचुरल होती है और बिना कुदरत के कुछ बन नहीं सकता. तो इस थीम पे मैंने पूरा शो स्टाइल किया और डिज़ाइन किया. एंड आई थिंक एक सबसे छोटी बच्ची जो साधना की है, आई हैव मेंटली अडॉप्टेड हर. वो जब भी बड़ी होगी वो मेरे लिए ज़रूर रैंप मॉडलिंग करेगी. हर बच्चा बराबर है, बट उस बच्ची में जो बात है, एक्चुअली उसने मुझे इंस्पिरेशन दी कि मैं पूरा शो ऐसे करूँ. और बहुत सारे डिज़ाइन हमने देखे, आपने बहुत सारे मॉडल्स के लिए किया होगा, लेकिन यहाँ पे स्पेशल किट्स के लिए आप डिज़ाइन कर रहे थे, तो क्या अलग था उसमें? और अलग ये था कि ये बच्चे इतनी खुशी से आपके सामने आते हैं, इतने जोश के साथ आते हैं कि इनके लिए आपको डिज़ाइन मीन्स जो नॉर्मल लोग होते हैं वो शायद बोलेंगे कि दो चीज़ नहीं चाहिए, एक चीज़ चाहिए. बट ये बच्चे को आप जो भी दो इतनी खुशी से एक्सेप्ट करते हैं, उतनी जो उसमें एनर्जी होती है, जो पावर होता है, अपने आप शो इतना अच्छा हुआ है. आई मीन आई स्वेयर कि मैंने कुछ खास नहीं किया शो के लिए. बच्चे बहुत स्मार्ट हैं एंड नाउ आई एम रियली थैंकफुल टू द ब्रांड्स जो ऐसे बच्चों को जॉब्स दे रहे हैं, जैसे CCD है और भी हयात ने बोला है कि वो देंगे. डेफिनेटली आगे जाके मैं भी ऐसे कुछ बच्चों को रखना चाहूँगा अपनी टीम में मेरे लिए काम करने के लिए, जो दिल से काम करते हैं, खुशी से काम करते हैं. See, I have worked for Varun Dhawan, I'm now working for Aditya Roy Kapoor, I'm working for Rajkumar Rao, I'm doing the latest film of Anurag Basu. So in that film also, Anurag Basu has been my mentor and he has always taught me ki kapdo se loud mat banao logon ko, unka andar se jo ek loudness hai kisi character ki, jo wo dikhana chahiye. तो इन बच्चों के तो अंदर इतनी एनर्जी थी कि उनको दिखाना ज़्यादा आसान हो गया. तो एक इमरान हाशमी भी अंदर से सब सेम है एंड इनमें ज़्यादा रिफ्लेक्शन ज़्यादा सही है. आई थिंक आगे जाके हमें इंडस्ट्री भी ऐसे बच्चों को काम देगी जो ऐसा काम कर सके. अगर मिल रणबीर को बर्फी के लिए गूंगा बनना पड़ता है तो राधर आप एक गूंगे बच्चे से ही रोल आगे करवा सकते हैं. सो थैंक यू सो मच टू देवांगी जी एंड ऑल द पीपल हु आर ट्रेनिंग देम, जो आगे जा कर के सचमुच में इक्वल होंगे. बॉलीवुड में भी ऐसा होना चाहिए, CCD का जिक्र किया आपने और जिक्र किया, और हम भी देखते हैं कि बहुत जगह पे इस तरह के स्पेशल बच्चों को काम मिल रहा है. जिंदगी की शुरुआत हो रही है कि यार काम हो सकता है, जॉब कर सकते हैं. यू थिंक बॉलीवुड को भी शुरुआत बहुत जल्द से जल्द करनी चाहिए? बॉलीवुड में किसी हद तक तो ये शुरुआत हो चुकी है. हमारे टेक्नीशियंस कुछ होते हैं जो इस तरीके का, अगर मीन्स कोई बोल नहीं सकता है मगर कुछ हाथ से ऐसा कर सकते हैं, पेंटर्स होते हैं ये वो. तो जैसे जैसे इंडस्ट्री भी बड़ी होती जा रही है, वैसे इन तरीके के इवेंट से अवेयरनेस ज़्यादा है कि ये बच्चे इतने कैपेबल है. क्योंकि अभी तक ये था कि हमें पता ही नहीं चलता था कि बच्चे इतना कर सकते हैं. हम इनको कुर्सी बनाने के लिए बैठा देते थे, टोकरी बनाने के लिए बैठा देते थे, अब हम इनको फिल्म बनाने के लिए भी बैठा सकते हैं. डेफिनेटली इतना स्कोप है इनमें. कराटे सीख रहे बच्चे, हर चीज़ इनकी इतनी इंडिपेंडेंट है. हर इंसान अपनी एक चीज़ में खास होता है, इन हर बच्चों में एक चीज़ सर. ये पूरा जो इवेंट था, एक जो कॉन्सेप्ट था एक इंक्लूसिव सोसाइटी करने के लिए, कि हम लोग हमेशा उनको एक दया की दृष्टि से देखते हैं, सिंपति की दृष्टि से देखते हैं कि भाई इनको सहायता की ज़रूरत है. लेकिन इन बच्चों में जो कॉन्फिडेंस है, उनके थोड़ी आप सहूलतें करके दे देंगे तो दे कैन मेक अ डिफरेंस इन द वर्ल्ड. और उनके साथ जो प्रैक्टिस सेशन में हमें एक जो था कि आप कोई भी चीज़ नहीं सिखाते तो एक हमेशा एक हेजिटेशन रहता है. अगर आप मुझे सिखाएंगे हेजिटेशन, मैं कर पाऊँगा नहीं कर पाऊँगा. इनमें जो सबसे बड़ी खूबी है कि भाई वो सोचते नहीं है, बताया है करना है, एंड दे डोंट केयर अबाउट द वर्ल्ड कि कौन देख रहा है मैं कैसे कर रहा हूँ. तो ये जो करने की जो कॉन्फिडेंस है जो हमें इनसे सीखना है, सो दैट वॉज द बिगेस्ट लर्निंग ऑफ दिस थिंग. और हमें बहुत खुशी है ये शो इनके लिए एक स्पेशल ओकेजन और मोमेंट होके गया है. थैंक यू. First of all, thanks to Devangi only. The initiative was done by Devangi and it was purely soul connection. Itna beautiful soul connection hua hai. And we were touched by the kids, but the whole event touched the full crowd. I think
maximum people had little bit of tears in their eyes looking at them, and the kids were so loving. It was an excellent, only God was present here. That was the thing. We all really felt it. Thank you so much for everything. इन बच्चों के सोल ने हमारे दिल को जीत लिया है. हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि इतना ग्रैंड होगा, मगर जो प्रेक्षकों ने भी जो एंजॉय किया है उसको, दैट वाज वो जो खुशी हमको मिलती है, जो बच्चों के मुंह पे जो खुशी थी वो, और जो ऑडियंस उनको जो ये इंकरेज कर रही थी, दैट वाज द बिगेस्ट पार्ट ऑफ दिस शो. और देवांगी जी और रिद्धिश जी और ऑल हमारे प्रेसिडेंट साहब, सब ने इतनी मेहनत की थी. लास्ट एक महीने से हम इतनी मेहनत कर रहे थे कि आज हमको सुकून मिला कि हमने कुछ अच्छा काम किया है आज. दैट्स द थिंग लायंस क्लब ऑफ जुहू हैज़ डन. थैंक यू. जनरली मेरे को लगता है कि दिस इज़, ये खाली एक क्लब की बात नहीं है, ये हमारी एक आइडियोलॉजी है. जैसे इनने सबने बोला, ये एक इवेंट हुआ इसलिए नहीं किया गया. हमारे जितने भी लोग हैं, मेंबर्स हैं, राज अंकल, देवांगी आंटी, कंपैशन इज इन देयर ब्लड. और आपको मैं एक फैक्ट बताता हूँ, यहाँ पे इन बच्चों को देख के हमने बच्चों को इंस्पायर करने नहीं लाए, हम अपने आप को इंस्पायर करने लाए कि इतनी ज़िंदगी में तकलीफ़ें होने के बावजूद भी वो यहाँ इतनी खुशी खुशी कर रहे हैं. हमें तो ज़िंदगी में तकलीफ़ होती भी नहीं तो हम लोग इतने दुखी. Like it said, depression is a disease of rich, not of poor. They don't have an option to be depressed. And this was a fine example, and I'm really glad that Lion Rajwankawala and Lion Devangi Dalal actually made people's dream come true. And thank you so much for that. For Lions Club of Jhu. Hip hip hooray! Hip hip hooray! Hip hip hooray! Let's together, we all and you all, touch the lives of this beautiful special souls and make and the world beautiful with love. Only love can make the change. Yes. And as we believe in the current year slogan, that when you do service you get some inner happiness, and that's why it is called be blissful in service. Thank you. अभी तो आई एम नॉट देयर इन लियो क्लब एनीमोर, लेकिन मैं खुद भी वाइस प्रेसिडेंट डिस्ट्रिक्ट 323G की वाइस प्रेसिडेंट रह चुकी हूँ. तो मुझे पता है कि लायंस क्लब और लियो क्लब किस तरह से यू नो बच्चों के लिए और बाकी लोगों के लिए काम करते हैं. तो आई एम वेरी वेरी एक्साइटेड टू बी हियर. फर्स्ट ऑफ ऑल अपने फेलो लियो से मिलकर मुझे बड़ा मज़ा आया, क्योंकि बहुत टाइम बाद मैं किसी लियो क्लब के और लायंस क्लब के इवेंट में आई हूँ, और बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे आके. जैसे मैं देख भी रही हूँ, सारे बच्चे भी इतने ज़्यादा एनर्जेटिक हैं आज, और उनको भी बहुत अच्छा लग रहा है, हमें भी उनसे मिलके बहुत अच्छा लग रहा है. एंड इट्स अ वेरी वेल पुट अप इवेंट. यार बच्चों को मोटिवेट करने के लिए सबसे बड़ी बात यह है कि उनको खुश रखना जरूरी है. यू नो अगर बच्चे खुश रहेंगे और उनके मनपसंद चीज़ें करेंगे तो वो वैसे ही बहुत मोटिवेटेड रहते हैं. एंड स्पेशली हमें ना उनको ये नहीं करना चाहिए कि हर एक पेरेंट को भी ध्यान रखना चाहिए कि आपका बच्चा स्पेशल है, लेकिन उसे बार बार बोल बोल के ये नहीं करना चाहिए कि नहीं, उसके दिमाग में ये चीज़ नहीं होनी चाहिए. उसके दिमाग में सिर्फ यही चीज़ आनी चाहिए कि दे आर कॉन्फिडेंट, दे कैन डू एनी थिंग एंड दे कैन अचीव वॉट एवर दे वॉन्ट इन देयर लाइफ. ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है. मैं ऑडियंस को यही मैसेज देना चाहती हूँ कि अपने बच्चों में कॉन्फिडेंस डालिए. मैं अपनी बेटी को मैं हर जगह ले जाती हूँ, दिस इज़ माई डॉटर चियारा, एंड मैं उसे इस इवेंट में स्पेशली इसलिए लेके आई हूँ क्योंकि मैं चाहती हूँ कि ज़िंदगी की सच्चाई को देखे. यू नो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि छोटी उम्र से ही बच्चों को ये समझ में आना चाहिए कि एक्चुअल लाइफ है क्या. यू नो आप वेल टू डू हैं और आप स्कूल जाते हैं और आप देखते हैं कि आपका दायरा उतना ही रह जाता है. यू नो आप बाहर की लाइफ नहीं देख पाते, लेकिन क्योंकि हम ऐसी जगह पे आते हैं और हम और दुनिया की चार चीज़ें देखते हैं तो हमें समझ में आता है कि एक्चुअली लाइफ है क्या और क्या सच्चाई होती है एक्चुअल ज़िंदगी की. यू नो विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर चिल्ड्रन टू सी. तो मैं बच्चों से तो नहीं, लेकिन उनके पेरेंट्स से ज़रूर दरख्वास्त करूँगी कि अपने बच्चों को जितना हो
सके उतना यू नो रियलाइज़ कराते चाहिए कि दे आर वेरी कॉन्फिडेंट एंड दे कैन अचीव एनीथिंग इन द वर्ल्ड, और वो जो चाहें वो सब कर सकते हैं. आई नो कि थोड़ी दिक्कतें होती हैं, लेकिन आपको भी बहुत ज़्यादा यू नो संयम और धैर्य रखना होगा, सो दैट यू नो यू कैन अचीव द कंपैटिबिलिटी बिटवीन योर चिल्ड्रन एंड योर सेल्फ. दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. इसके अलावा मैं चाहता हूं कि आपका शो काफी अच्छा था, 300 एपिसोड खुशी होती है जब लोग इतना अप्रिशिएट करते हैं. बहुत अच्छा लगता है क्योंकि हम लोग जो है आज ऑडियंस की दुआ और प्यार से ही यू नो ऊपर उठते हैं, एंड आई रियली लव माई ऑडियंस एंड आई वॉन्ट टू थैंक दैम फ्रॉम द बॉटम ऑफ माई हार्ट कि हम लोग तेनालीरामा के आज 300 एपिसोड पूरे हुए हैं, और इट्स अ वेरी नाइस फीलिंग कि जब हम एक बार क्रॉस कर देते हैं. आजकल हम देखते हैं कि बहुत सारे शो बहुत जल्दी जल्दी बन जाते हैं, लेकिन थैंकफुली बाई गॉड्स ग्रेस हमारा शो चलता जा रहा है एंड वी आर वेरी हैप्पी अबाउट इट, और नए ट्विस्ट एंड टर्न्स आते जाते हैं. अभी आप देखेंगे जो आगे आने वाले एपिसोड्स में बिरबल आने वाला है हमारे शो में, तो वो एक अलग चीज़ है. प्रोमोज ऑन एयर हो गए, यू कैन गो एंड वॉच द शो ऑल्सो एंड यू कैन एंजॉय. इट्स अ वेरी लाइट हार्टेड शो. वही है कि इतने सारे डेली जोक्स के अंदर जो सास बहू ड्रामा होता है उसमें थोड़ा हटके है और थोड़ा रिलैक्स होता है, क्योंकि इट्स अ लिटिल बिट ऑफ कॉमेडी, लिटिल बिट ऑफ इन्फॉर्मेशन, और यू नो ना तो एकदम माइक्रो है, ना ही हिस्टोरिकल है, और ना ही एकदम डेली जोक है, तो हर चीज़ का कॉम्बिनेशन करके बनाया हुआ है. तो इट्स लाइक अ वेरी नाइस शो टू वॉच. थैंक यू सो मच. नहीं नहीं, इनका मेरे को एक बार बस मैसेज आया एंड आई वाज लाइक डेफिनेटली इतना प्यारा रीज़न है, इतनी प्यारी चीज़ है, तो क्यों नहीं. एंड मैंने आई थिंक वन एंड हाफ मंथ अगो ही मैंने बोल दिया था, इवन दो इट्स माय मॉम्स बर्थडे, आई वाज लाइक स्टिल आई वांटेड टू डू दिस, आई रियली वांटेड टू डू दिस. आई एम हियर, इट्स सच अ नाइस रीज़न, सच अ नाइस कॉज, एंड एवरीथिंग इज़ सो गुड एंड प्योर अबाउट इट. सो डेफिनेटली पार्ट बनना ज़रूरी था एंड आई एम रियली ग्लैड कि आपने मुझे इसके लिए बोला एंड थैंक यू. एक तो बच्चे लोग से इंस्पिरेशन मिलती है और दूसरे इन लोग से इंस्पिरेशन मिलती है जो अपना कीमती वक्त निकाल के हमारे साथ शेयर करते हैं. एंड लायंस क्लब ऑफ जू की तरफ से मैं इनका खुद खूब धन्यवाद करना चाहूँगी कि वो हमारे साथ आए, हमारे साथ जुड़ गए और हमारा हौसला डबल कर दिया. आई थिंक मेरा अपना हौसला भी बहुत बड़ा है क्योंकि आई थिंक आई जेन्युइनली फील सो ब्लेस्ड कि मुझे आप लोगों ने बुलाया एंड इसका एक हिस्सा बनाया, क्योंकि यही बहुत बड़ी बात है कि आज मैं इधर हूँ और इतने प्यारे प्यारे बच्चे से मिल पा रही हूँ, उनके साथ टाइम स्पेंड कर पा रही हूँ, जो कि हमें यूजुअली टाइम नहीं मिलता. एंड उनसे कनेक्ट होने की वजह से अपने आप से कनेक्ट होता है कि दे आर सो लवली, सो प्योर, एंड यू नो अभी भी इंसानियत बाकी है दुनिया में. ऐसे लोगों से मिल के बात करके इतना अच्छा लगता है कि आई एम ब्लेस्ड, आई एम ऑनर्ड कि आपने मुझे. आई थिंक हम सारे NGO मिलके, सेलिब्रिटी मिलके, सब साथ में मिलके, और जैसे इन्होंने बताया कि स्प्रेड लव, लव और हैप्पीनेस स्प्रेड करेंगे तो ये वर्ल्ड एक बेटर प्लेस बन सकता है. दैट इज़ वेरी ट्रू. अगर हम अच्छे रहेंगे, हमारे अंदर की इंसानियत जिंदा रहेगी, तभी तो ये वर्ल्ड एक अच्छी जगह बनेगा. एंड जनरली अगर आप लोग भी कुछ भी कर सकते हो किसी के लिए भी, अपने दिल से कुछ ऐसा अच्छा करो कि आपका भी दिन बन जाए और दूसरे का भी, किसी के चेहरे पे एक मुस्कान लाना वही बहुत बड़ी बात है. गॉड की ब्लेसिंग्स है ऑफकोर्स आपके साथ, एंड आई थिंक अगर आप किसी के लिए कुछ अच्छा कर सकते हो, किसी को स्पेशल फील करा सकते हो, तो गॉड की ब्लेसिंग्स आपके साथ हमेशा है. जी, इट वॉज वेरी ब्यूटिफुल, बहुत अच्छा इवेंट था. सो कंग्रेचुलेशन फर्स्ट ऑफ ऑल कि आप लोगों ने इतना बढ़िया इवेंट ऑर्गेनाइज किया, इतना अच्छा लग रहा है हर चीज़ से, इतने सारे अच्छे अच्छे लोगों से मिलने का मौका मिल रहा है. सो थैंक यू एंड कंग्रेचुलेशन एंड ऑल द वेरी बेस्ट. आई होप आप लोग ऐसे ही आगे काम करते रहें, हम लोग आपकी हेल्प करते रहें. आई थिंक हमें आज सबको मिलकर एक डिसीजन लेना चाहिए कि हर रोज़ हम एक पर्सन के मुँह पर स्माइल लेकर. बिल्कुल बिल्कुल, आई थिंक एंड आपको पता है उसके लिए कुछ बड़ी बड़ी चीज़ें करने की जरूरत नहीं है. यू कैन जस्ट स्माइल, पास अ गुड स्माइल. किसी का मूड ऑफ होता है और कोई सामने से आपको दिल से स्माइल करके देखता है ना, तभी उस बंदे के चेहरे पे जो स्माइल आती है, दैट कैन मेक यू वेरी हैप्पी एंड दैट कैन ब्लेस यू. सो प्लीज़ डू दैट. अब छोटी छोटी चीज़ों से एक थैंक यू, एक सॉरी से अगर किसी को, या यू नो जस्ट छोटी छोटी हेल्प, यू कैन डू इट एंड आई थिंक करना भी चाहिए एंड जस्ट आप भी बहुत अच्छा फील करोगे इस चीज़ से. डेफिनेटली ये मेरे लिए बहुत स्पेशल दिन है क्योंकि मम्मी ऑब्वियसली सबकी माँ उनका वर्ल्ड होती है ऑफकोर्स. सो आई थिंक मेरी मॉम तो मेरे लिए सब कुछ है.
एंड उनका दिन मैं स्पेशल बना पाई, उनको इतना अच्छा लग रहा है. सो आई एम ग्लैड कि आई डिड इट एंड उनको भी अच्छा लग रहा है. मुझे तो बहुत ही अच्छा लग रहा है. थैंक यू.